रेलवे विभाग की बड़ी लापरवाही सामने आई है। बिना फाटक बंद गुजरी ट्रेन, आधा दर्जन से अधिक लोग थे मौजूद, घबराकर ट्रैक से भागे। नमस्कार, मैं हूं कात्यायनी परासर और आप देख रहे हैं एनटीवी न्यूज। सिवान के दड़ौंदा रेलवे स्टेशन के पास से रेलवे की बड़ी लापरवाही सामने आई है, जहां शुक्रवार की सुबह 8:24 में दड़ौंदा जंक्शन मसरख मुख्य रेल खंड पर बसवरिया टोला में स्थित रेलवे फाटक को बंद किए बिना ही एक ट्रेन को पार करा दिया गया। वहीं आपको बता दें कि आए दिन रेलवे की लापरवाही के कारण ट्रेन की दुर्घटनाएं हो रही हैं, जिससे यात्रियों की जान जोखिम में पड़ जाती है। गाड़ी संख्या 05163 यानी कि छपरा कचहरी से थावे जाने वाली पैसेंजर ट्रेन जब बसवरिया टोला के पास स्थित रेलवे फाटक से गुजरी तो फाटक खुला हुआ था। इस दौरान फाटक के पास आधा दर्जन से अधिक लोग मौजूद थे, जो ट्रेन आने पर घबराहट में रेलवे लाइन की तरफ भागे। वहीं आपको बता दें कि इस रास्ते हर दिन लगभग 10,000 से अधिक लोग आते जाते रहते हैं। जांच का दिया आश्वासन। इस मामले में पूर्वोत्तर रेलवे के जनसंपर्क पदाधिकारी ने कहा है कि यह घोर लापरवाही है और इसकी जांच की जा रही है। वहीं उन्होंने आश्वासन दिया कि इस प्रकार की भविष्य में घटनाएं न हो, जिसके लिए उचित कदम उठाए जाएंगे और दोषियों पर कार्रवाई भी की जाएगी। ट्रेन रोककर गेट बंद करते हैं कर्मी। ज्ञात हो कि दड़ौंदा से मसरख के बीच के रेलखंड पर कई रेलवे फाटक हैं, लेकिन किसी भी फाटक पर कोई भी गार्ड मौजूद नहीं रहता है। ट्रेन जब रेलवे फाटक के पास पहुंचती है तो फाटक से पहले से ही ट्रेन को रोककर ट्रेन से एक कर्मी उतरता है और पहले फाटक को बंद करता है और उसके बाद ट्रेन को पार कराया जाता है। वहीं ट्रेन पास हो जाने के बाद ट्रेन फिर से कर्मी उतरता है और फाटक को खोलता है, तब ट्रेन रफ्तार पकड़ती है। यह स्थिति यात्रियों और स्थानीय निवासियों के लिए अत्यधिक खतरनाक है। रेलवे प्रशासन की इस लापरवाही के कारण किसी भी समय बड़ा हादसा हो सकता है, जिससे कई लोगों की जान माल का नुकसान भी हो सकता है। सिंगल लाइन होने के कारण गार्ड की नहीं हुई है नियुक्ति। जनसंपर्क पदाधिकारी ने बताया कि रेलवे फाटक के पास अंडरपास बनाया जा रहा है। कई फाटक के पास अंडरपास बन गया है। उन्होंने आगे कहा कि दड़ौंदा मसरख मुख्य रेल खंड पर सिंगल वे ट्रेन सिस्टम है, जिसका मतलब इस दड़ौंदा से मसरख के बीच रेलवे लाइन पर सिर्फ एक ही ट्रेन रहती है। जब तक यह ट्रेन अंतिम मसरख या दड़ौंदा तक नहीं पहुंच जाती है, तब तक उस रेल लाइन पर दूसरी ट्रेन नहीं जाती है। ऐसे रेल लाइन पर रेलवे फाटक पर गार्ड नहीं रखा जाता है। हालांकि इस पर कई बार यह भी सवाल उठता रहा है कि अगर रेलवे फाटक के पास ट्रेन का जनसंपर्क पदाधिकारी ने बताया कि रेलवे फाटक के पास अगर अंडरपास नहीं है तो कैसे होगा। वहीं आगे बताया गया कि दड़ौंदा मसरख मुख्य रेलवे खंड पर सिंगल वे ट्रेन सिस्टम है, जिसका मतलब उस दड़ौंदा से मसरख के बीच रेलवे लाइन पर सिर्फ एक ही ट्रेन रहती है। जब तक यह ट्रेन अंतिम मसरख या दड़ौंदा तक नहीं पहुंच जाती है, तब तक रेलवे लाइन पर दूसरी ट्रेन नहीं आती है। ऐसे रेलवे लाइन पर रेलवे फाटक पर गार्ड नहीं रखा जाता है। हालांकि इस पर कई बार भी सवाल उठता रहा है कि अगर रेलवे फाटक के पास ट्रेन का ब्रेक फेल हो जाता है तो ऐसी स्थिति में बड़ी दुर्घटना घटित हो सकती है।